एक छोटा सा बंदर राजू एक शाम जंगल के किनारे खड़ा था। उसकी एक अच्छी आवाज थी, मीठी, पर जंगल में किसी ने उसकी बात नहीं सुनी। एक दिन उसने पानी में अपनी आवाज सुनी और सोचा, मैं सिर्फ एक छोटा बंदर नहीं बल्कि जंगल की शान हूं। अगले सुबह वो दूसरे जानवरों के पास गया और एक गीत गाया। उसकी आवाज इतनी खूबसूरत थी कि हिरण, हाथी और परिंदे सब रुक। जंगल में खामोशी थी। फिर एक खूबसूरत सुर उगता गया। राजू की मेहनत और हिम्मत ने दिखा दिया, सही आवाज और जज्बा हो, तू छोटा से कभी छोटा नहीं।